वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं सब भाई? उम्मीद है सब भाई खैरियत से होंगे। आज मैं आपको एक बड़े मतलब अच्छी शख्सियत से मिलाने जा रहा हूँ, जिनके जो मतलब ऐसे बंदों को हमें जो है सपोर्ट करना चाहिए, अप्रिशिएट करना चाहिए कि यार इन्होंने एक अपना जिस तरह भी निज़ाम चला के अपना एक सर्कट चला कर इतना अच्छा शौक़ बनाया अपना, जिस तरह भी बनाया, मतलब इनसे बात करेंगे, पूछेंगे इन्होंने कैसे ये शौक़ शुरू किया और कैसे इनका ये निज़ाम जो है ना चल गया माशाल्लाह। तो ये हम मेरे साथ है मोहम्मद अशरफ साहब, तो इनसे बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल चाल? ठीक है। अच्छा जी, आपका शौक़ देखा है माशाल्लाह, बड़ा खूबसूरत शौक़ है आपका। तो आपसे पूछना चाहेंगे कि आप इस शौक़ में कैसे एंटर हुए, कैसे आपको शौक़ पड़ा इस चीज़ का? मैं किंग शाम की ब्रीड देख कर ना मुझे शौक़ लगा है, वो मैंने इसी तरह थोड़ा थोड़ा करके ना मैं मेहनत मजदूरी करता हूँ, मिस्त्रियों को काम करता हूँ, मैं उससे पैसे थोड़े निकाल के ये जी माशाल्लाह ये चीज़ों का शौक़ करें। अच्छा जी अशरफ साहब, ये क्या चीज़ें हैं? ये जी सिंधी हैं। हाँ जी, फुल वाइट हैं। ये जी माशाल्लाह सिंधी पेपर वाइट जो है ना है, इनके ऊपर ज़रा सा भी बिल्कुल बॉस का शेड या इस तरह की कोई चीज़ नहीं है। आंखें भी वाइट हैं, लाइट बॉस की नॉर्मली है इनकी, लेकिन बड़े कद वजूद है। इनकी एज क्या है अशरफ साहब? ये 8 महीने के हो गए। ये जी 8-9 माह इनकी एज है तकरीबन। तो इसके ये आपके सामने माशाल्लाह चीज़ें देखें कितनी खूबसूरत बन रही हैं। अभी तो ये पट्टियाँ हैं, तो जब ये पूरे ब्रीडर बनेंगे तब ये कितनी खूबसूरती में चले जाएंगे माशाल्लाह। इनके अभी से चेहरे मोरे इतने लंबे हैं, इतनी खूबसूरत चीज़ें बन रही हैं। मुर्गा भी क्रीज में है, मुर्गा टोटली क्रीज में है, इसीलिए आपको ज़रा ज़्यादा मज़ा नहीं दे रहा होगा, लेकिन ये है कि जब क्रीज पूरी करेगा इंशाल्लाह फिर आपको दिखा देंगे वीडियो में। तो ये माशाल्लाह इसका चेहरा है, ये बाकी बर्ड्स का भी चेहरा है। ये सारे इनके घर के ही हैं, घर में इन्होंने बड़े किए हैं माशाल्लाह, घर की खुराक पे लग के और बड़े हुए हैं। तो ये माशाल्लाह अल्लाह ताला इनके नसीब में करे। बड़ा खूबसूरत शौक़ है इनका। शामू का भी शौक़ है, वाइट शामू भी आपको दिखाएंगे, इनका ब्लैक शामू भी दिखाएंगे। इनके ब्लैक शामू का भी आपको शौक़ करवाता हूँ मैं।
अशरफ साहब ये बताइएगा ये क्या चीज़ है? माशाल्लाह बड़े खूबसूरत चेहरे मोरे के जानवर हैं, बड़े अच्छे लग रहे हैं। सबसे पहले ये मुर्गे के बारे में बताइए, मुर्गियों के बारे में चले बता दें। ये मुर्गी के बारे में बताइएगा। मुर्गी जड़ी वो ऊपर बैठी हुई है ना, हाँ जी, वो मैंने बच्चे लेकर आया था। वो एक बच्चा मर गया है ठीक हो और गया। एक बच्चा है और उसकी पट्टियाँ नीचे है। ये पट्टी है इसकी। हाँ जी, ये माशाल्लाह जी, ये शामू का वो लेके आए थे, बच्चे लेके आए थे, उनमें हाँ से ये बड़ी हुई, दो लाए थे, दो बड़ी हुई, उनमें से आगे ये उसकी बेटी बनी है हाँ इनके जी। पास। और ये मुर्गा क्या चीज़ है जी? ये पट्ठा मैं ये अंडा लेकर आया था। ठीक हो गया। ये माशाल्लाह जी अंडा लेके आए थे, हाँ जी, तो उसमें से ये इन्होंने चूजा निकला और ये पट्ठा बन गया माशाल्लाह। शामू का बच्चा है ये भी। हाँ जी। अभी कितनी एज है तकरीबन इसकी? ये 7 महीने का हुआ है। ये जी 7 माह का हो गया चूजा, पट्ठा है माशाल्लाह। ब्लैक शामू का भी आपको शौक करवाते हैं, माशाल्लाह बड़े ही खूबसूरत हैं। और 6 माह के पट्टे पट्टियां, ये चेक करें जरा कितनी खूबसूरत चीज़ है। प्योर जेट ब्लैक जो है ना शामू है, ये नर है। 6 माह की नहीं, 5 की हुई। 5 माह के हैं। 5 माह अच्छा साहब, ये 5 माह के बड़े, मतलब आपने ग्रोथ बड़ी अच्छी करवाई हुई है माशाल्लाह। अभी से ही अपना आप दिखा रहे हैं, चेहरा मोरा अभी अभी से इतना खूबसूरत बन रहा है। ये चीज़ देखें जी, ये मादी है माशाल्लाह, प्योर जेट ब्लैक शामू है। और हाइट भी बहुत अच्छी है, आपको नज़र आ रही होगी, पीछे इंटों से अंदाज़ा लगा लें आप। और ये देखें, ये नर है माशाल्लाह, इसकी भी हाइट आपके सामने, इसका चेहरा देखें कितना माशाल्लाह खूबसूरत बन रहा है। अभी